Hello guys, welcome to my back another video. तो guys तेहें मेटांग इन Flipkart रे इन order akat tanhe ar तेहें so finally guys इन नितो ge just इन agu kian to delivery boy hejna ar em hota niya no acho ko hejlana ar finally nito do unboxing ina ola setel lenkan ar joto ko kena इन दिखाओ पे ar nyel dale kana pe तो अकोय को पे भवी अचे इन अगू का लेका आर चेन हो का जिनस बांग कना तो चलो गाइस मांग से के नेल पे आर अनबॉक्सिंग इन आर अनबॉक्सिंग समय ना उन समय ना देखा पे कनी तो फाइनली गाइस नितो दो सेटर रखने ओला आर नेल दाले कना पे पारकम रिंग दो का आना तेरे मने नि काका काका तिना खुशी आम इन दिन परे मिटांग अड़ी कष्ट ते हजू कना गाइस ना तो खूब रस्कर कथा देखा जाओ नहीं खुला तो आर रस्के बुझे नितो खूब माने चलका प्रॉब्लम है से कटी तो बांग हो जड़ा कथा उन दिन पर हे जकना देखा जाओ गाइस नेल पे तो बुझेगा भीतर रे चलका है ना हापे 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 पे गाइस नते रे चूल्हा सुर से रे को दोहो का ताने पिंठी आर नितो नेले आपे नेल दाड़े कना पे पिंठी तिलिंग गे दान तो गाइस नेल पे तो गाइस नेल आप तो नितो गेट हुई लंगे खूब डेंजर करते या छुरी को बचना से तो गाइस चले का लेंगे तो बलिन ठीक दाड़े कना तो नोआ दो उनका गेट हुई बखत बाय गनो छुरी कोई ये बा छुरी बाय दरकार आदे तो ओका सेटिंग ले काकू का सेटिंग खुले जहां संती ना खुले तो गाइस रस्के के बुझे गाइस नेल दाड़े कना पे तो नेल दाड़े कना पे तो अड़ी रस्के पूरा रस्के इन तो पूरा रस्के माने पूरा रस्के तो गाइस खूब जोर रस्के इन दो ने खातिर खूब जोरिन परिश्रम तने खूब जोरिन रागे तने तिने कष्ट ते एकना तो देखा जाओ गाइस नेल अनी बाहरे रे मा अड़ी चोका चोक गे नेलो कना तो भितिर रे ना माल कना नी नेल एविन आजा पूरा एम का नियम स्क्रीन मिटी नामा सनी स्क्रीन तो मानिए तो लाइट कना लाइट मिटी नामा माइक्रोफोन मिटी और स्टार्ट लेका मिटी नामा हापे देखा जाओ खुलो मा तो फाइनली गाइस चेक लेकिन खुले नी माने रस्कते चिके आवाना वही भी दाड़ा कना निये खातिर खूब जोरी रागा गाइस नेलिंग कना तो वाओ तो गाइस नेल दाड़ा कना पे इन जिनस नाम अनी कना कोड कना केबल और निये तो फोन को जा बनाना कोड कना निये और निये कना स्टार्ट कना चेका को खुले गाइस बन बड़े नहीं फर्स्ट टाइम कराया तो लेकिन ये तो लाइट ये कना एलईडी लाइट मे बी बैटरी तो बाको मका हनटा ये खुले में गाइस बाय खुले कना तो ने इन माल ताहला ना गाइस नेल दाड़े कना पे और चलेका को लगावा ओना हो बन बड़े नहीं तो यूट्यूब रे लिंग नेला तापरे लगावा लिंग तो फाइनली गाइस नितो दो लगाव के लिंग और लाइट दो बनी लगाव का लाइट रे तो बैटरी के बनवनी सो आई थिंक बैटरी तो बनवनी निजे लगाव हिवनी और नियो बलिंग खुला खूब खुशी माने आउट ऑफ इमेजिन तो गाइस माने जेई ले माने नीने खुशी खुले वाली खुले क्या बलिंग बड़ा माने कुआनी ने इतनी खुशी तो गाइस नेल दाड़े कना पे और नो तेरे जिनसो को और नो नोडे और नुई हुई कना और मेटांग पार्ट में ना ट्राइपॉड रे ना और मेटांग डिवाइस लाइट कना और एलईडी लाइट कना और निये तो बली लगाओ मे बी नोडे नियर ना नोडे बैटरी जहां को लगा ओना बलिंग खुले दा टाइट के ना को पड़ा हां और नोडे स्विच सिस्टम में स्विच ऑन हां ओना तो आजा आरो पर्सनल ये दरकार
बैटरी दरकार और तो गाइस खूब खुशी और नितो दो माने इन खुशी तो गाइस उनका तो और चलो बन लिया और तेज तो निया के अनबॉक्सिंग क्या ली इन्हें के देखा नहीं करते हैं और लाइक कमेंट सब्सक्राइब टाउन पे और खूब कम गया को सब्सक्राइबर को और मिजिखा में गिव अप करना मैं इन वीडियो को तैयारा से बन तैयारा चल हम बन बुझाव दाड़ा करना और नोते आले क्लास हुई करना क्लास बा 2 तारीख खन हुआ नितो तो छुट्टी तक मेना ले ओड़ा रे मिनिया और निया तो सकरात धाबी तो पाले ओड़ा रेगिन ताहना और इना धाबी ते जहां तिना दाड़ाना बाको दाड़ा हचेन कना हेले भी जहां तिना सुर संगीन तेना संगीन में बांगा सुर सुर करेना जहां तिना माने कई पॉपुलेशन प्लस माने जस्ती बेस बेस लोकेशन को ओंडे चला इन हा और ओंका देखा पे ताबोनी और गाइस माने नीन खुशी माने फर्स्ट टाइम निया तो ट्राइपॉड रिंग कराया फर्स्ट टाइम इन कराया तो एखान गाइस मा और कई दिल से सपोर्टिंग तबन पे दिल से माने दिल से सपोर्टिंग तबन पे गाइस मा तो एखान गाइस इन दो निके गे और न्यापा माबन नेक्स्ट वीडियो रे काका नतरे दुलुब कना लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब आलो तो हिन तबना जतो होगे हां